पुणी थरे राज्य में ब्यान होइथिबा कोडेन फस्फेट विशिष्ट विषाक्त कफ सिरप विपुल परिमाण में जबत होइछि। 192 लिटर कफ सिरप सह एक कार को जबत करिछि सालेपुर अबकारी विभाग। विशेष सूत्ररू खबर पाई कटक चांदबाली रास्तार खराखियारे अतर्कित चढ़ाव कर सब जबत करने सह ड्राइवर जगतपुर सूर्यपुर अंचल जितेन्द्र नंदी को गिरफ्त करिछि अबकारी पुलिस। खबर अनुसार पीरबजार अंचल में एभली निशा उद्देश्य एभली बेआईन कफ सिरप चोराचालाण होता। तेबे व्यवसाय पूरा गैंग को अबकारी विभाग खोजाखोजी करुछि बोली सालेपुर अबकारी अधिकारी कहछन्ति। ब्यूरो रिपोर्ट, ओडिशा समाचार।